तो आज हम अपने बाइक का साउंड सुनने वाले हैं 2 साल के बाद। इसमें हमको लग रहा है थोड़ा बहुत इसके इंजन से नॉइस टाइप में आवाज़ आ रहा है। तो आप लोग बताइएगा कमेंट में सुन के कि क्या आवाज़ में थोड़ा सा नॉइस है या फिर नहीं। तो ये इसका आइडियल साउंड है। यहाँ से नॉइस नहीं पता चलेगा, वहाँ से पता चल रहा है, यहाँ से टंकी के अंदर से। यहाँ से पता चलेगा, ध्यान से सुनिएगा आप लोग। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगा, इंजन से थोड़ा बहुत नॉइस आ रहा है या टाइमिंग चेन का आवाज़ है या फिर सही है आवाज़। कमेंट डाउन प्लीज़।